हेलो गाइस सर, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक्निकल उत्तर प्रदेश। अगर आप भी यूज़ करते हैं Realme 15X का फ़ोन और आप अपने फ़ोन में दोस्तों स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना चाहते हो तो कैसे करिएगा, इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। चलिए आपको दिखा रहे हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग आवाज़ के साथ या बगैर आवाज़ की करना। सबसे पहले काम नोटिफिकेशन पैनल को स्लाइड करेंगे। यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आपको दिख जाएगा। अगर ये ऑप्शन नहीं है तो राइट साइड ऊपर थ्री डॉट पे क्लिक करके एडिट टाइटल्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप लोगों को स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन नीचे की तरफ दिखेगा। नीचे आप प्लस बटन देख रहे हो, आप नीचे स्क्रीन रिकॉर्डिंग देखेंगे, प्लस का बटन जहाँ पे होगा आप उस प्लस के बटन पे क्लिक कर देंगे, ये ऊपर की तरफ ऐड हो जाएगा आपके नोटिफिकेशन पैनल में। अब यहाँ पे क्या करना होगा, स्क्रीन रिकॉर्डिंग का जो ऑप्शन आप लोगों को मिलेगा नोटिफिकेशन पैनल में, इस पर आप लोगों को दबाए रखना है। आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग पे दबाए रखेंगे तो यहाँ पे आप देख पाइएगा कुछ ऐसा इंटरफेस स्क्रीन पे मिलता है। और यहाँ पे रिकॉर्ड माइक्रोफोन साउंड या रिकॉर्ड सिस्टम साउंड आप ऑन कर सकते हैं। अगर आपको बाहरी साउंड रिकॉर्ड करना है तो माइक्रोफोन वाला ऑन कर दीजिएगा। अब जब भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना रहेगा इस ऑप्शन पे एक बार सिर्फ क्लिक कर देंगे, स्क्रीन रिकॉर्डिंग चालू हो जाएगा।